अड़ूसी के पत्ते की सब्जी खाने से क्या होता है। आयुर्वेद के अष्टांग हृदय ग्रंथ में हमें बताया गया है कि अड़ूसी के पत्ते की सब्जी वमन यानी कि वोमिटिंग, कास यानी कि खांसी, कफ और रक्तपीत के रोगों को नाश करने में यह बहुत उत्तम होती है। और वमन होने पर यानी कि वोमेट होने पर और खांसी आने पर अड़ूसी के पत्ते का रस निकालकर पीने से यह बहुत ही फायदा करते हैं। सो आई होप आपको यह इन्फॉर्मेशन हेल्पफुल लगी होगी। अब आगे ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस देखने के लिए यू शुड सब्सक्राइब एंड फॉलो अस।